आपका दोस्त आपका भाई मोहम्मद शाहजमान एक नए बलॉक के साथ तो फ्रेंड्स आपने देखो कि मैं अभी स्कूल की यूनिफॉर्म पर पढ़ूँ तो मैं स्कूल जाऊँ तो फ्रेंड्स आपको जो मैंने सरप्राइज़ दिखा था वो परेशानी में ही बदल गया तो फ्रेंड्स दरअसल बात यह है कि हमारी जो बिल्डिंग आती वो पता बताने किधर चली गई अभी सुबह अगर मैं स्कूल जाने वाला था अभी सुबह तो मैं घर के यहाँ बिल्कुल सामने भी आऊँगा थी अंदर आने की कोशिश कर रही थी लेकिन हम तो उसके बीच वो उसको भी नहीं देख दिख रही आप वाइफ से मेरे पढ़ में

अचानक से एक ही दिन में अपने चारों बच्चों को वो कहीं शिफ्ट कर गई है तो आप लोग दुआ कीजिएगा कि मिल ही जाए वो बिल्कुल बड़ी क्यूँट थी वाइट सी और उसके बच्चे भी बड़े क्यूट थे सबसे ज़्यादा वाइट वाले बड़े बच्चे क्यूट थे यार सारे बड़े क्यूट थे जो अपनी मम्मा के साथ प्यार करते थे तब तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते थे आज मार्क्स तो वो क्या पता नहीं अचानक से गायब कहाँ हो गई है पता नहीं इनका कोई आवास मुस्ता है अचानक से गायब हो गई है तकरीबन हमें मिल तो जाती ये शायद मिल रही होगी हमें यम यूँ यहाँ कर रही होगी लेकिन हमें पता नहीं चला होगा क्योंकि मैं तो स्कूल था तो मुझे क्या पता चला होगा कि आई भी है या नहीं आई जो हमें यहाँ म्यू म्यू कर रही थी तो फ्रेंड्स बहुत दुख हुआ कि ये चली गई हैं मैं ये बहुत ज़्यादा प्यारी लगती थी हाथ पर तो इसके तो यहाँ पूरी फैमिली मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती थी इनकी मम्मा आती थी रोज़ मैं प्यार ही करता था कभी कभी तो इनकी मम्मा इसकी मम्मा ये बिल्ली हमारे घर ही खाने के लिए घुस जाती थी और इससे एक दिन पहले ये अपने बच्चों को यहाँ ले आई थी एक दिन पहले पहले ये चली गई थी मैं रैटी हो रहा था तो मुझे पता ही नहीं था कि ये क्या लेकर आ रही है बस मैंने इतना देखा था कि आ है और यहां गई है अंदर यहाँ नीचे घुस गई है बॉक्स के अंदर घुस गई थी तब तो मिली नहीं रही थी मुझे मैंने अपने बाबू को बताया था तब तो उन्होंने इस बिल्ली को निकाल दिया तब तो फिर पता चला ये तो अपना बच्चा यहाँ लेकर आई थी तो फिर मुझे पता चला इसे अंदर नहीं लाना चाहिए क्योंकि अपने बच्चे शिफ्ट करने वाले फिर जब उसे अपने बेडरूम में तो नहीं रख सकते थे और फिर वो अपने बच्चे को शुरू किया था कि अब वो चेंज कर दे कि अपने बच्चों को शिफ्ट करने वाली है लेकिन मैंने एक तो यार बड़ा मसले मैंने समझ जा ही नहीं मैं आखिरकार देख ही लेता फिर मैंने वीडियो बनाई हुई है उसी में देख लूँगा फ्रेंड्स ये देखिए मैंने अभी हैंग कर उठा हुआ है अभी मैंने अपना यूनिफॉर्म भी हैंग करना है और फ्रेंड्स ये देखिए मैंने हाफ स्लीव वाली शर्ट पहनी हुई है फ्रेंड जब भी मैं आता हूँ इतनी गर्मी होती है स्कूल में भी बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही होती है इसलिए मैंने ये हाफ स्लीव पहन लिया ताकि मुझे गर्मी ना लग सके इतनी यहाँ गर्मी होती है दिल चाहते कि बर्फ़ का पानी पी लूँ या बर्फ़ का शरबत कुछ भी मिल जाए टैंकी पी लो या लो जहाँ ए चलाओ बस ए चलाओ और स्कूल सा मालो कुछ ना हो और मैं बस वहाँ स्कूल से लेटा हूँ

मैं टक्की पाई की तरफ टिन कर दूंगा तो आप फ्रेंड्स ला नहीं करते सब्सक्राइब आपकी मैं ऑफर के कहा मान लूंगा ये मेरा आपसे वादा है फ्रेंड ये देखें इसे दूध भी डाला हुआ था इस बिल्ली को लेकिन इसमें की नहीं है कमी नहीं है करना क्या दूध तो इसे बड़ा पसंद होता है ये इतना तो दूध के शौक से पी ली थी तो फ्रेंड्स ये मुझे सोने में मजबूर कर रहा है ये अपने छोटे से छोटे से बच्चों को यहाँ ऊपर से नीचे कैसे ले आई हो कि इसके चार बच्चे थे और कितनी वो इसे चार बार ऊपर आना पड़ता है और चार बार नीचे आना पड़ता है और वो भी अपने बच्चों को बैलेंस करना होता तो ये पता नहीं कैसे ले गई ये शायद इसमें कुछ ना कुछ तो ही लगाई है ये शायद इस काम में परफेक्ट इसने पहले तो प्रैक्टिस की होगी फ्रेंड्स ये देखिए हम अभी पेंट थे लेकिन फ्रेंड्स ये तो वर्कर काम काम क्या कह रो ये तो अपने गरीब ही चले गए छुट्टियों में ये देख सकते हैं अभी कितना पेंट रहता था आधा तो रहता था यहाँ लेकिन काम ये पूरे ब्लॉक को पेंट करने से पहले छुट्टियों में चले गए वो देखे नीचे कितना पेंट है फ्रेंड्स के फ्रेंड्स के देखे कितना खूबसूरत वहाँ वो हैं गार्डन में इतने तो खूबसूरत हुआ फूल है